हे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मैकबेरी डीएक्स सिरप शुगर फ्री, जिसकी यूज़ क्या है, इसके फॉर्मूला क्या है और इसके डोज क्या है, इसको कब लिया जाता है, कौन कौन ले सकते हैं, इसके बारे में बात करने वाले हैं। पहले जान लेते हैं इसके पैकेज के बारे में, फिर जानते हैं इसके बेनिफिट के बारे में। इसलिए पैकेज की प्राइस की बात करें तो 115 रुपये में आपको 100 ml हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। आप लेने जाते हो अच्छे से एक्सपायरी चेक कर लें। बात करते हैं इसके फॉर्मूला के बारे में। डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोफेनिनामाइड मेट्रेट सिरप। इसके यूज जैसे कि गले में खराश, छींक, नाक से पानी, आँख से पानी वगैरह, छींक वगैरह आते हो तो ड्राई खांसी के लिए यूज़ किया जाता है। इसके डोज है 10 ml सुबह शाम, एक ढक्कन। बड़े के लिए, छोटे के लिए 5 ml सुबह शाम। इसके डॉक्टर भी